গোচারণ করতে এইখানে আসতে আর এইখানে এসে এই যে গাছ দেখছেন, এই যে গাছ এটি আপনারা দর্শন করছেন, এই যে গাছ দর্শন করছেন, এই গাছের উপরে ওই যে খাওয়াটা নিয়ে আসতো ওই গাছের মধ্যে টানিয়ে রেখে দিত, আর এইখানে গরুদেরকে এইখানে ছেড়ে দিত, আর এর নিচে বসে সখারা খাওয়া দাওয়া করত, আর এর নিচে গরুগুলো শুয়ে থাকতো এর নিচে। এক সময় কৃষ্ণ সখাদের সঙ্গে তিনি বন ভোজন করছেন, আর এইখানে মুঞ্জা বৃক্ষ ছিল, যা যার মধ্যে হাতি যদি ঢুকে প্রবেশ করে যায় তবুও তাদের দেখা যাবে না, এত বড় বড় গাছ ছিল। এখানে কি হয়েছে, গরুরা ওর মধ্যে ঢুকে গিয়েছে, আর কংস তাদের চরদেরকে বলেছিল দেখো সময় পেলে না কৃষ্ণ তার সখাদেরকে মেরে ফেলবে। এখানে কৃষ্ণ এইখানে ছিল বসে, আর যে গরুগুলো ছিল ওই হরা ভরা ঘাস দেখে, সবুজ সবুজ ঘাস দেখে ধীরে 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 ওরা ওই ঘোর জঙ্গলের মধ্যে প্রবেশ করে গিয়েছে। আর কংসের যে দূতরা ছিল ওরা চারিদিকে দিয়ে আগুন লাগিয়ে দিয়েছে, যখন আগুন লাগিয়ে দিয়েছে তখন দাউ দাউ করে জ্বলতে আরম্ভ করেছে। এখন কি হবে, ওই মাঝখানে সখারা এখন ফসে গেছে, কৃষ্ণ এখানে সখাদের সঙ্গে কৃষ্ণ এখানে বসে আছে। এখন সখারা সেই কৃষ্ণকে ডেকেছে, হে গোপাল, হে কৃষ্ণ তুমি কোথায়, আমাদের রক্ষা কর। যখন ডেকেছে তখন কৃষ্ণ তিনি আবার তাদের মাঝখানে কৃষ্ণ প্রকট হয়েছেন। এখানে কৃষ্ণ বলছেন দেখো সখারা তোমরা চোখ বন্ধ করো, হ্যাঁ তুমি চোখ বন্ধ করো। এখানে সখারা দেখলো যে গোপাল বলেছে চোখ বন্ধ করো, মনে হচ্ছে গোপাল বলতে কিছু মন্ত্র তন্ত্র জানে, আর মন্ত্রকে বলতে গেলে গোপন ভাবে বলতে হয়। এখন সখারা যখন চোখ বন্ধ করেছে এখন কৃষ্ণ তিনি নিজের অঞ্জলিকে তিনি বাড়িয়েছে, যখন বাড়িয়েছে ই অগ্নিকে অগ্নিকে এই জন্য ভগবান বলছেন মত ভয়াত বাতিবাদ বয়ম সূর্য তপত মত ভয়াত বর্ষতি ইন্দ্র দহতি অগ্নি মৃত্যু স্মরতি যত ভয়াত। এখানে বলছে সমস্ত দেবাদেবী হলো ভগবানের দাস দাসী, হ্যাঁ অতএব ভগবানের ভয়ে ই অগ্নি জ্বালায়। যখন কৃষ্ণ তিনি অঞ্জলি করছে ওই অগ্নি তখন ভয়ে পিয়ে তখন কৃষ্ণের অঞ্জলির মধ্যে এসে গেছেন। যখন এসে গেছেন কৃষ্ণ সেখানে আগুনকে তিনি পান করছেন, কৃষ্ণ যখন আগুনকে পান করছেন এখানে বলছেন কৃষ্ণের মুখ তো হলো অত্যন্ত কোমল, মাখন থেকে বেশি নরম হলো কৃষ্ণের মুখ। এখানে গোবিন্দ যদি অগ্নি পান করে তাহলে গোবিন্দের মুখে লাগবে না। এখানে যোগ মায়া কি করেছে, তিনি সেখানে প্রকট হয়ে এই অগ্নিকে কে পান করলো, গোবিন্দ পান করেনি, কৃষ্ণ তিনি পান করেনি, যোগ মায়া তিনি সেই অগ্নিকে এখানে পান করলেন। এখানে আমাদের শ্রী ভক্তিবিনোদ ঠাকুর তিনি এখানে শিক্ষা দিচ্ছেন। এই লীলার মধ্যে কি শিক্ষা আছে, এই লীলার মধ্যে মহারাজ মহারাজ হরে কৃষ্ণ মহারাজ এখানে করবে হরে কৃষ্ণ হরি বল আর কথা শোনো হরি বল। এখানে কি হয়েছে, শ্রী ভক্তিবিনোদ ঠাকুর তিনি বলছেন বলছেন এই গাভী মানে কি, গাভী মানে গো মানে হলো ইন্দ্রিয়। এখন গাভী যেরকম সবুজ সবুজ গাছ দেখে কি করেছে ওই ঘাস থেকে ভিতরে ঢুকে গিয়েছে, সেইরকম ভাবে গো মানে হলো ইন্দ্রিয়। আমাদের এই ইন্দ্রিয়টাও এই সংসারের যে সবুজ সবুজ ঘাস দেখে, সবুজ সবুজ ঘাস মানে কি এই সংসারটি দেখতে খুব তো ভালো, উপর থেকে সংসারটি কিরকম হরে কৃষ্ণা, উপর সে সংসার দেখনে কে লিয়ে বড়া সুন্দর লাগতা হ্যায়, ক্যা প্যারি ক্যা মিঠি বড়া মধুর লাগতা হ্যায় উপর সে, লেকিন মহারাজ হরে কৃষ্ণ এখন দেখতে উপর সে ইয়ে সংসার তো বড়ি অচ্ছি লাগতি হ্যায়, হ্যাঁ জেসে সোনে কা কলসি জেসে,
लेकिन अगर उसका अंदर में हाथ डालना वो जहर जहर है और कुछ नहीं संसार में। इसलिए विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर तिनी बोल छेन संसार दाबा नळली ढलो को त्राणायकारुण्य घना घना तो प्राप्त सत उदाहरण दिए थे बोले संसार दावा नल लीड लोगो। संसार ऊपर में देखने में बड़ी अच्छी लगती प्यारी, इसलिए कहते ना पहले पत्नी कैसे लगती है, लगती है ये चंद्रमुखी। बोले एक चंद्रमा तो आकाश में और एक चंद्र हमारे पास में, बड़ी प्यारी लगती है। लेकिन कुछ दिन बाद में क्या लगती है, अरे सूर्यमुखी। फिर कुछ दिन बाद में अरे ज्वालामुखी। फिर तो लड़ाई झगड़ा शुरू हो जाती है लड़ाई। कहते वही उसी तरह ही ये संसार देखते खूब भाल लग छे बाबा रे कत सुंदर कत सुंदरी बुझते पर तो। किंतु जो कहो भीतर प्रवेश करे ना सखने आग जल रही है। कोई तन से दुखी, कोई मन से दुखी, कोई धन से दुखी, कोई बीबी से दुखी, कोई ससुर से दुखी, कोई सास से दुखी, कोई तन से दुखी, कोई मन से दुखी, कोई पति से दुखी, कोई पड़ोसी से दुखी, कोई पैसा से दुखी, दुखी दुखी संसार। लेकिन ऊपर क्या लगती है, बड़ी प्यारी लगती है, बड़ी सुहावना लगती है। इसलिए ये हरी हरी लगता है, ये इंद्रिय क्या करती है, ये संसार की सूंघ लिए जब अंदर में प्रवेश करता है चारी तरफ में देखा आग, अंदर में आग जल रही है। फिर क्या करनी चाहिए, आग लग गई क्या करनी चाहिए, जैसे कृष्ण कहते आग बंद कर लो। आग बंद कर क्या करो, भगवान का स्मरण करो। आग बंद करके भगवान के डाकू तब भगवान की कर ले तिनी सही अंजलि दिए तिनी संपूर्ण अग्नि के वो पान कर लेते हैं। फिर देखते हैं कुछ नहीं, आग भाग कुछ है ही नहीं, सुंदरी बट वृक्ष एर नीचे गोरुगुल सुया छे एर नीचे आर सुंदर भावे सेखाने घास खाचे। एर अर्थ हलो जदि संसार तो हमारा प्रवेश कर गिएछि किंतु एखन आमादेर की करते हबे, एखन आमादेर के सद्गुरु चरण आश्रय नीते हबे। अभी हमें सतगुरु का चरण आश्रय लेकर के हे ठाकुर जी हम तो संसार में फंसी गए, इसलिए आप ही ये संसार से हमें उबार सकते हो, उधार कर सकते हो। अगर करे तो फिर भगवान क्या करेंगे, अग्नि को उन्होंने पान कर दिवे, अग्नि पान कर दिले अवार सही दुख कष्ट समस्त दूर हो जावे। अतः एक हाने एक समय कृष्ण तिनी सखादर संग बसे चले, एक हाने एक बत्सा शुरू ऐसे गए ओ एक बाछुर रूप धारण करी ऐसे गए बत्सासुर। ऐसे की कर छे भाई बाछुर देर संग मिले गए, वो चिंता कर छे गोविंद तो बाछुर देर भालवासे गुरु देर के भालवासे। अतएव यदि हम बाछुर हो जाए गोविंद की करवे, हमें गलाई लगा है, हमें गलाई लगा में जब हम गलाई लगा तो हम गला धरी तुम टिपे दियो। वो कोई मन करे की कर छे भाई बाछुर देर संग डूब गए छे। अरे कृष्ण बलराम एकाने मसीहा छे देख मैंने वही जैसे असुर तो ओल राक्षस जो ना बाथरूम जल से घुसे ढुके जाए वो तेरे शरीर ते के टी दुर्गंध बह रहा है। एक ना वो बाथरूम संग मिलते चाहे थे कि तू कौन बाथरूम साके संगरा मिलाए ना चार संग ढुके उसे आला दाला दो जाए थे। एक ना बलते प्रभु देख से बोले कृष्णा देखो ये दिके ताकाओ की रकम वो बाछुर जाते ढूंढते चेष्टा कर चे मिलते किंतु कोई बाछुर मिल चे ना आला दाव या चे मने हो चे ये बाछुर नहीं कोन लाख एक ना सावधान हो जाओ। इति मध्य जखन वही बाछुर जा धीरे धीरे जखन वही कृष्ण के काचे ऐसे ना संग संग कृष्ण की कर चे और पिछुने जे पाद उठो के धारे चे पाद उठो के धारे धारे घुरिए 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 एक ना टा गाछ चिलो और नाम लग के थे बेल बांग्ला की बोले कई तो बोले ना की बोले बोले के थे कई तो बोले चलो वही काचे ते घुरिए घुरिए तो जोर से तेरी मेरे चे संग संग जब पाका कई तो बोले चलो ना धड़ा धड़ा करते पड़ता आरम्भ कर दीजिए आर सखरा प्रसन्न हो गए चे कि तू वही जे मार मेरे दिलो चारी दिगे रक्त भक्त चारी दिगे पड़ी गए चे आर खेलो ना। अतः कृष्ण खाने से बक्सा सुर के बद करे आर कृष्ण खाने श्री बलदेव प्रभु खाने वही प्रलंबा सुर को खाने यही पर कृष्ण बलदेव प्रभु प्रलंबा सुर के भी उन्होंने बद किया है। कहते ये प्रलंबा सुर कौन है, बोले ये प्रलंबा सुर ये कपट है। ये प्रलंबा सुर कौन है, कहते ये प्रलंबा सुर कपट कपट का प्रतीक है।
काम क्रोध लोभ और प्रतिष्ठा मान इसका प्रतीक है। बलदेव प्रभु यहीं पर उन्होंने श्री प्रलंबासुर को भी वध किया है, क्योंकि बलदेव प्रभु गुरु तत्व है, उनकी कृपा से ही ये कपट छल और प्रतिष्ठा का स्त्री लापट्य इनकी कृपा से ही दूर हो सकता है। इसलिए यहाँ पर भगवान बहुत लीला की, वहां पर एक कुआं देखे होंगे, जब कृष्ण यही रास कर रहे थे, इतने में राधा रानी की प्यास लगी तो कृष्ण ने सुंदर बंसुरी बजाई और बंसी ध्वनि सुन करके जो कुआं देखा है ना, यही पर वो कुआं प्रकट हुआ है, और इसी पानी से कृष्ण उन्होंने गोपियों को राधा रानी को उन्होंने प्यासा भी यहीं पर बुझाया। यहाँ पर अनंत लीला है। इसको बाद में ये पास में एक बंसीवट, हम बंसीवट जाएंगे, बंसीवट में हम लोग बंसीवट का कथा वहां पर सुनेंगे। यहाँ पर भगवान की बहुत बहुत सारे लीला यहीं पर भगवान की है। आप लोग सबके से प्रणाम करो, यहाँ का चरण धूल का स्पर्श करो और प्रार्थना करो, एक दिन जैसे हमारा हृदय में ये भगवान की ये सारे लीला हृदय में प्रकटित हो। पिता गौर प्रेमानंदे हरि हरि बोल। यहाँ पर दाऊ जी का दर्शन है, उधर कृष्ण का दर्शन है। हरे कृष्ण। अभी हम लोग बंसीवट जाएंगे, हम बंसीवट जाएंगे जहाँ कृष्ण जिस बंसीवट के ऊपर खड़े होकर के बंसुरी बजाते थे और